और बोतल वैन ऐसी सारी गाड़ियाँ गीली। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? सभी ठीक है? सीन इस तरह का है कि ब्लॉग में शायद सबूर भाई ने बताया होगा भी कि के गाड़ी के मुड़ने में ना आवाज़ आ रही, तो चेक करवाने आए हुए गाड़ी। अली भाई बैठे हैं स्टेरिंग पे, गाड़ी की फुल टाइम चेकिंग चल रही है। ये देखा ये डीजल तो आपने बड़े कहाँ लगवाया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। लास्ट अपना अली को कहा था ये देख, ये तो पत्थर आए हैं गाड़ी के नीचे। ये चीज WD-40 पकड़ते हैं, उसके बाद उसको लोगों से कहा ये जो है ये तंग कर रही है बहुत बड़ी गाड़ी खुश्क है और गाड़ी हमें गीली करनी पड़ेगी फिर हो जाएगा काम। सी ये देखा ना, ऐसी अली भाई गाड़ी गीली करेंगे हो जाएगा सही। गाड़ी धुलवा लें, धुलवा तो लिए, गीली किसी और सेंस में कह रहा हूँ। WD-40 लगाएंगे ना यार, समझो बात। भाईजान वर्कशॉप पहुँच गए, WD-40 लेके आ रहे हैं हम लोग। क्या हाल है? चलो ठीक है। अच्छा यार वो ना अली गाड़ी चेक कर रही थी मैं ना, कुछ गाड़ी तो हाँ थोड़ी सी ना गाड़ी के बीच में कुछ हुई तो 7CF चाहिए 300 है 7CF वो ये है ना कि ज़रा वो लगा के चेक करते हैं उनको। मैंने कहा था चेक कर सस्पेंशन, तो वगैरह सस्पेंशन होती है ये वैसी गाड़ी कुछ होती है क्या बोलते वो तो ये कहते हैं कि शराब भी की तरह ठोक दे, वरना तो हर किसी को टीका नहीं। एक बार से जा रहा है वहाँ टीका नहीं है, वहाँ टीका नहीं, वहाँ पे पूरी ड्रिप लगेगी आपको, मोहब्बतें बांटी जाती है। यार 300 ml वाला चाहिए, इससे बड़ा वाला जो होता है। इससे बड़ा दे दे यार, ये तो 100 ml 300 ml होता है। ये तो ऐसे अली खाली पी जाएगा ये तो। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। एक्सपायर्ड है? नहीं वो नहीं मैं कह रहा, उसमें 7CF वाला नहीं होता है, यही होता है ज़्यादा। सेम चीज़ है भाई। इधर आओ इतनी जल्दी में क्यों हो तुम आज? बस काम करवाया और तुम्हारी मैंने ब्लॉग तो इसलिए मसला मत है कि एडिट करेंगे और रिपोर्ट। अच्छा तो लाइट वेट बड़ी है अपने पास, ट्रक जो बच्चे वाला रखा है कहीं जरा चेक करो, वो तो ठीक है। कल जो तुमने लगवाया ना ये फॉग लैंप पे लाइट, ये भी लगानी चाहिए था। और बोतल वैन ऐसी सारी गाड़ियां गीली। टाइगर के पीछे जाने थे, अब टायर ना उतार देना। एक परसों उतारा था तुमने। कटाई करो दूसरी तरफ, जाने दे। सीधी करके आगे आने दो, आने दो आगे, आने दो। बस
बैठो बैठो। नहीं करते। लेकिन काम हो गया सारा, लेकिन एक बंदा ज़रूरी बात करना चाह रहा है आपसे। हाँ भाई। भाई जी ज़रूरी बात ये है कि इस तरह को पता है कि गाड़ी चल गई ज़्यादा से मुराद ये कि 2,22,000 किलोमीटर चल गई है। तो उसमें ये होता है कि जो आपके सस्पेंशन के पार्ट्स होते हैं ना, ठीक है, जिसमें जेड लिंक्स हैं, शॉक्स हैं और जितने किस्म के बूट्स होते हैं एक्सल वगैरह के, वो ड्राई हो जाते हैं। ठीक है, क्योंकि डीजल हम गाड़ी के नीचे लगवाते नहीं हैं क्योंकि मिट्टी पकड़ता है, तो इस वजह से हम लोग क्या कहते हैं सिर्फ पानी लगवाते हैं सिर्फ ना। तो फिर इसको ऑली को चेक करवाई क्योंकि ना अब नॉर्मल से साउंड आ रही थी बड़ी ना, इरिटेटिंग साउंड थी बड़ी यार, और आती थी हाई क्या कहते हैं स्लो स्पीड पे, हाई स्पीड पे नहीं आती थी। तो इसको बॉय को कहा, बॉय ने ट्राई ली है और उसके बाद बॉय ने बता दिया कि गाड़ी आपकी खुश्क है। तो फिर हमने एम्स का एंटी रस्ट वो लगाया है इसको, और उसके बाद हमारी गाड़ी फिट हो गई, ट्राई ली है, उसके बाद ओके बिल पे किया है और अब घर जा रहे हैं। मतलब कोई काम नहीं, ये काम ही करवाया आज, और क्या करवाया है। मेरा था कि आज कोई ना कुछ सस्पेंशन का काम ना निकला है इसका, लेकिन हाँ अली ने एक चीज़ बात की है कि इसके जो चीज़ें ना कुछ वीक हो गई चल चल के, तो 10,000 15,000 के बाद कुछ ना कुछ इसका तो सिस्टम वीक ही होनी है। माई में तुम फिर रहे हो, 10 साल पुरानी माई है ये, 2015 मॉडल है। वही नहीं चलता है। तो भाईजान ये सिस्टम था आज का, आपसे मिलेंगे अब कल हैं। क्या करेंगे कल गाड़ियाँ ठीक है जी, कल मिलेंगे इंशाल्लाह। तब तक अपना ख्याल रखें जी, अल्लाह हाफिज़।